हेलो आज मो जीवन फास्ट टाइम ब्लॉग करछि आज किसी खास कर आज चिलिका कालीजाई मंदिर बुलाई आसछि तो ब्लॉग टी केमिति हेछि आपण माने देखि कहबे मु तो फास्ट लाइफ रे एटा ब्लॉग चलंतु जीवा फाइनाली आम डंगार बसीगलु एबे आमे जाऊँ कालीजाई मंदिर देख देख भाई केते पक्षी भाई कहीं कह ओ भाई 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 केते पक्षी बहुत भल लगला एमती देख नी आ गोटे कथा मो जीवन में भी ब्लॉग करनी ना फास्ट टाइम ब्लॉग प्लीज लाइक करियो तुम बापा है हो चलो कालीजाई मंदिर जीवा फाइनाल तो आम कालीजाई मंदिर पाखे पहुँची गलु आपण मैंने कमेंट निश्चय कह केमी भाई ये पक्षी बहुत ए भाई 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 केते पक्षी देखुन तो ए जगह को मैं आसला पर बर्तमान मु कालीजाई मंदिर सामने अच्छी देखु ये भितर को छाड़ना ठाकुर पाखु नेक्स्ट वीडियो पार्ट 2 रे देवी। धन्यवाद।